हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति। मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ सभी खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। राधे राधे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आगे मेरी वीडियो आपको मिलती रहें। तो आज हम बात करेंगे बच्चों के कानों में परेशानी के लिए। तो मैं आज टॉपिक पर बात करूँगी, बच्चे के कानों में पानी क्यों आता है। क्यों होता है कि बच्चा बार बार पानी की शिकायत बताता है कि मेरे कानों में मम्मी आवाज़ सी आ रही है पानी की। और जब वो मीनता है कान को तो उसको ऐसा लगता है जैसे पानी की आवाज़ आ रही है, पानी भर रहा है। जब वो कान को हिलाएगा तो उसको महसूस देगा कि कान के अंदर मेरे कुछ पानी सा हो रहा है। तो ये एक आम समस्या होती है। मैं भी, मेरे बेटे के भी हो गया था, तो मैंने सोचा इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाती हूँ। तो बच्चे के कान में क्या परेशानी होती है कि बच्चे के कान में जो होता है वो परेशानी होने लगती है, जैसे पानी, उसे ये फ़ील होता है जैसे पानी की सोता है तो पानी की आवाज़ सी आ रही है, ऐसा फ़ील होता है। और जब वो कान को हिलाता है तो पानी की आवाज़ आती है, जैसे पानी बज रहा है। तो मैंने बहुत सारे डॉक्टरों को दिखाया, इस बात से बहुत परेशान थी मैं कि क्यों इसके पानी की आवाज़ आती है। तो ये एक टाइम लिमिट होती है कि बच्चे के कान में पानी की आवाज़ आती है। तो ये धीरे-धीरे अपने आप, जैसे-जैसे बच्चा बड़ा होता है, तो वो धीरे-धीरे सही हो जाती है। क्योंकि मैं भी बहुत परेशान थी, मैंने इसकी बहुत चेकअप कराए थे बच्चे के अपने। और जैसे डॉक्टर ने कान की जाँच की थी, वॉइस जो कितनी आती है, कितनी नहीं आती है, हर तरह की इसकी जाँच हुई थी। तो उसको ऐसा लगता था जैसे कि मैं लेटा हूँ तो मेरे कान में पानी सी आ रहा है, पानी की आवाज़ सी आ रही है। तो वो हिलाता था तो मुझे, मतलब मैं बराबर में लेटती थी, बराबर में बैठती थी, मुझे भी महसूस हो रही थी कि उसके कान में पानी की आवाज़ सी आ रही है। तो और उसको खुजलाहट सी हल्की-हल्की होती थी जिससे वो हिलाता था कान को। तो ये समस्या होती रही, तो मैंने डॉक्टर को भी दिखाया। डॉक्टर ने कहा कि ये आम समस्या है, ये जैसे-जैसे बच्चा बड़ा होता है वैसे-वैसे सही हो जाती है। अब क्या है, अब वो जब होती थी आवाज़, अब उसकी आवाज़ आनी, मतलब पानी की आवाज़ आनी बंद हो गई है। अब उसका कान नॉर्मल हो गया है, बिल्कुल सही हो गया है। तो यही है मेरा वीडियो बनाने का माध्यम कि हम परेशान हो जाते हैं, क्यों पानी की आवाज़ आ रही है, जगह-जगह डॉक्टरों के लेके फिरते हैं। तो इसी समस्या को मैंने आज बताया है कि एक नॉर्मल समस्या है और इसमें कोई डरने की बात नहीं है। ये जैसे-जैसे उम्र बच्चे की बढ़ती है, ऐसे-ऐसे सही हो जाता है। ये उसकी उम्र में हुआ था, 5-6 साल की उम्र से शुरू हुआ था और वो आज 10-12 साल का है, 12 साल का, तो उसको अब धीरे-धीरे ये प्रॉब्लम सही हो गई है। तो आपको डरने की बिल्कुल भी बात नहीं है। और ये जैसे-जैसे उम्र उसकी बढ़ती रहेगी, वैसे-वैसे उसका सही हो जाएगा। तो इसमें कोई चेकअप वक कराने की बात भी नहीं है कि हमें चेकअप कराने हैं या कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर को दिखाएँ। तो एक आम समस्या है। अगर आपको मुझे कुछ क्वेश्चन पूछने हैं, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।